मलिहा ये बताओ कि पानी पीने की कितनी सुन्नतें हैं? 6। 6 माशाल्लाह। नंबर 1 मुझे सीधे हाथ से पीना। सीधा हाथ में पीना। सीधा हाथ में ले लिया तुमने, उस वाले हाथ में लो, वाला सीधा हाथ है। नंबर 2 तो बैठ कर पीना। बैठो। कैसे बैठोगे? बैठ के पियेंगे। नंबर 3 3 देख कर पीना। पानी में कुछ है तो नहीं है, गंदा तो नहीं है, पानी साफ है। नंबर 4 नंबर 4 बिस्मिल्लाह पढ़ कर पीना। बिस्मिल्लाह पढ़कर पीना। और नंबर 5 आधी टान में पीना। 3 सांस में पी के बताओ कैसे पियोगे? 1 2 3। और नंबर 6 के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना है ना। और दुआ याद है पानी पीने के बाद की? सुनाओ। अल्हम्दुलिल्लाह रजी तकाना अदबन वादन रहमतिही बित मजर अलहु वजाजम बितनु मिना।